हाय बच्चों, आज हम डिफरेंट एनिमल्स का नाम और उनके साउंड को सुनने जा रहे हैं। ये है कैट और इसकी साउंड है म्याऊ। ये है काऊ और इसकी साउंड है बू। ये है डोंकी और इसकी साउंड है ब्रे। ये है डक और इसकी साउंड है क्वैक। ये है एलिफेंट और इसकी साउंड है ट्रम्पेट। ये है फ्रॉग और इसकी साउंड है क्रॉक। ये है गोट और इसकी साउंड है ब्लीट। ये है हेन और इसकी साउंड है क्लक। ये है हॉर्स और इसकी साउंड है नेई। ये है लायन और इसकी साउंड है रोर। ये है मंकी और इसकी साउंड है चैटर। ये है शीप और इसकी साउंड है मा। ये है स्नेक और इसकी साउंड है हिस। ये है टाइगर और इसकी साउंड है ग्राउल। क्लाउड लिटरेचर चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भूलना और बेल आइकन को दबाना भी, ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।